दोस्तों, अगर आप ये सोच रहे हैं कि मेरे पास एक ब्रीफ केस है तो आप गलत सोच रहे हैं। ये है Asus Zephyrus M GU502। ये एक गेमिंग लैपटॉप है और ये एक तरह से एक्सक्लूसिव वीडियो है क्योंकि ये जो गेमिंग लैपटॉप है Zephyrus M GU502 ये 9 तारीख को इंडिया में लॉन्च होने वाला है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको इसकी अनबॉक्सिंग करके बताऊंगा और ये भी बताऊंगा कि ये जो लैपटॉप है इसके फीचर्स क्या है। वैसे बॉक्स पैकिंग देखते ही आप समझ गए होंगे कि जो लैपटॉप है बहुत ही कॉम्पैक्ट होगा और पावरफुल तो होगा ही, लेकिन जितना पावरफुल आप सोच रहे हैं उतना पावरफुल नहीं है, बल्कि और भी पावरफुल है। अधिक जानकारी के लिए देखते रहिए। तो चलिए दोस्तों, इसकी अनबॉक्सिंग शुरू करते हैं और देखते हैं कि बॉक्स में हमें क्या क्या मिलता है। तो ये लीजिए, बॉक्स को मैंने खोल दिया है और ये देखिए यहाँ पर अंदर लिखा हुआ है ROG रिपब्लिक ऑफ गेमर्स और ये है Asus Zephyrus M GU502 और इसे प्लास्टिक में पैक किया हुआ है। ये जो प्लास्टिक है इसे मैं निकाल देता हूँ। तो ये देखिए इस प्रकार का दिखता है। ये लैपटॉप बहुत ही प्रीमियम किस्म का है और मैंने इसे हाथ में पकड़ा हुआ था, काफ़ी हल्का है। इनफैक्ट इसका वज़न जो है 1.9 kgs के आसपास है। चलिए देखते हैं कि बॉक्स में इसके अलावा और क्या क्या है। तो ये देखिए इस प्रकार की पैकिंग है और ये जो डिब्बा है इसे मैं खोल देता हूँ। तो बॉक्स के अंदर है ये यूज़र मैनुअल और चार्जिंग गाइड और ये जो भाग है इसे मैं खोल देता हूँ। यहाँ पर ये देखिए पावर कॉर्ड है और ये है अडेप्टर। अभी जो अडेप्टर है इसका साइज़ भी काफ़ी छोटा है। आमतौर पे Asus के जो गेमिंग लैपटॉप्स होते हैं उनका जो अडेप्टर होता है वो काफ़ी बड़ा होता है, तो इसका जो साइज़ है काफ़ी छोटा है कंपैरेटिवली। तो बस ये सारी चीज़ें हैं जो आपको इस बॉक्स पैक के अंदर मिलेगी। तो दोस्तों, ये है Asus Zephyrus M GU502। बहुत ही कॉम्पैक्ट किस्म का लैपटॉप है। इसका वज़न 1.9 kgs है, काफ़ी हल्का है और ये देखिए काफ़ी स्लिम भी है। ये एक गेमिंग सेंट्रिक लैपटॉप है और इसमें मैग्नीशियम अलॉय चेसिस का उपयोग किया गया है। बहुत ही मजबूत है, अल्ट्रा स्लिम है और थिकनेस की बात करें तो इसका जो थिकनेस है वो है 18.9 mm। ये सुपर नैरो बेजल्स के साथ में आता है। अगर डिज़ाइन की ही बात करें और अगर आप इस लैपटॉप को दूसरे 15 इंच के लैपटॉप के साथ में कंपेयर करें तो Zephyrus M GU502 25% पतला है दूसरे लैपटॉप्स के कंपैरिजन में, 15 इंच के लैपटॉप्स, और 45% लाइटर है, मतलब हल्का है दूसरे 15 इंच लैपटॉप्स के कंपैरिजन में। हार्डवेयर की अगर बात करें तो इसमें Intel Core i7 9th जनरेशन प्रोसेसर का उपयोग किया गया है। इसमें Intel HM370 चिपसेट का उपयोग किया गया है और GPU की अगर बात करें तो इसमें NVIDIA GeForce GTX 1660 Ti GPU का उपयोग किया गया है। इसमें 2 स्पीकर्स दिया हुआ है और ये स्मार्ट एम्प टेक्नोलॉजी का उपयोग कर रहा है। इसका जो स्क्रीन है ये 15.6 इंचेस का है, फुल HD रेजोल्यूशन के साथ में आता है। ये IPS लेवल पैनल है और इसका जो रिफ्रेश रेट है वो है 144 हर्ट्ज, 3 मिलीसेकंड्स का रिस्पॉन्स टाइम है। और ये जो स्क्रीन है ये पैंटोन वैलिडेटेड है, मतलब कि सर्टिफाइड फैक्ट्री फिटेड कलर सेटिंग्स के साथ में आता है। ये देखिए इसे मैंने खोल दिया है और इस प्रकार का है कीबोर्ड, कॉम्पैक्ट सा कीबोर्ड है। पाम रेस्ट के लिए काफ़ी जगह दी गई है क्योंकि जो गेमिंग यूज़र है खास करके कुछ लिमिटेड कीज़ का ही उपयोग करते हैं, तो उनके लिए ये डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया रहेगा। जितने भी ये गेमिंग लैपटॉप्स होते हैं इनमें कूलिंग सिस्टम भी होता है। इसमें भी इंटेलिजेंट कूलिंग सिस्टम का उपयोग किया गया है जिसमें 83 ब्लेड पावरफुल फैंस का भी उपयोग किया गया है। मतलब कि आप हाई एंड गेम्स काफ़ी देर तक इस लैपटॉप पर खेल पाएंगे और जो कूलिंग सिस्टम है वो हार्डवेयर को ठंडा रखता रहेगा। तो दोस्तों, Zephyrus M 9 तारीख को लॉन्च होने वाला है, तब मैं आपको इसके बारे में और भी अधिक जानकारी देने वाला हूँ और इसका जो प्राइस है वो उस दिन मतलब कि 9 तारीख को रिवील होने वाला है। तो दोस्तों, ये लैपटॉप आपको कैसा लगा कमेंट्स के माध्यम से आप मुझे बता सकते हैं। इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन है उसे भी एनेबल कर दीजिए और देखते रहिए।